बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं हाफिज़ अब्दुल मतीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल विलेज बिज़नेस पॉइंट। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक छोटे सेटअप से 2,40,000 रुपये हम कैसे कमा सकते हैं। दोस्तों, वो सारी मुकम्मल फिजिबिलिटी रिपोर्ट, मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले ये एक भाई का फॉर्म जो पुरानी तर्ज पे काम कर रहे हैं उनका फॉर्म आपको दिखाना चाहता हूं। दोस्तों, इस भाई के पास तकरीबन छोटे बड़े 12-13 जानवर हैं, जिनमें से सिर्फ दूध देने वाले 2 जानवर हैं और दूध भी सिर्फ डेली का 6 लीटर होता है। बाकी सिर्फ खर्चा हो रहा है, मेहनत हो रही है, काम सारे दिन का है। ये फार्म दिखाने का मकसद भी सिर्फ और सिर्फ ये है कि 2,40,000 रुपया आप कैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों, यही इस भाई को मशवरा दिया है। आपका इसके साथ काम भी कम हो जाएगा, मेहनत कम हो जाएगी, लेकिन प्रॉफिट जो है वो ज़्यादा होगा। एक महीने के अंदर आप 2,40 2,50 के करीब करीब आप कमा सकेंगे। जैसे ये भाई 7-8 घंटे काम करता है, तो आपको वो काम इतना नहीं करना पड़ेगा। अब आप खुद सुने ये भाई क्या कह रहे हैं कि कितने घंटे इनको काम करना पड़ता है। सुबह ਨੂੰ 6 ਵਜੇ ਆਣਾ ਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਧਾਰਾਂ ਚੋਣੀਆਂ ਪੱਠੇ ਪੁੱਠੇ ਪਾਣੇ ਤੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ 2 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਪੱਠੇ ਲਿਆਉਣ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 4 ਵਜੇ ਆ ਜਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਾ ਵੇਲੇ ਤੀ ਵੀ ਯਾਨੀ ਕਿ 3-4 घंटे लग जाते हैं। जी दोस्तों, आपने भाई की बात सुनी। उनका टोटल टाइम जो एक दिन का जो वर्क है इस फार्म पे वो 7 से 8 घंटे बनता है। 7-8 घंटे काम करने के बाद सिर्फ 6 लीटर दूध आजकल वो इस फार्म से हासिल कर रहे हैं, जो बिल्कुल ना होने के बराबर है। दोस्तों, ये है पुराना तरीका, और पुराने तरीके पे चलते हुए देखो कितने जानवरों को संभाल रहे हैं, कितने जानवरों की देखभाल की जा रही है, और 6 से 7 घंटे 8 घंटे एक दिन में मुसलसल काम करना पड़ रहा है, जबकि प्रॉफिट आमदन कुछ भी नहीं है। दोस्तों, मैंने इस भाई को मशवरा ये दिया है, और उन दोस्तों के लिए भी मशवरा है जिनके पास जगह पहले से मौजूद है, कुछ ना कुछ जानवर भी उनके पास पहले से मौजूद हैं। तो ये मशवरा उन सब दोस्तों के लिए है जो मैंने इस भाई को भी दिया है, वो आपके साथ भी शेयर करता हूँ। लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इंशाल्लाह मुकम्मल फिजिबिलिटी रिपोर्ट आपके साथ शेयर करता हूं। दोस्तों, मुकम्मल फिजिबिलिटी रिपोर्ट 5 गाय की कुछ इस तरह से होगी। 5 गाय कीमत खरीद कम अज़ कम 15 लाख रुपए। एक गाय का एक दिन का खर्चा 400 रुपये। 5 गाय का एक दिन का खर्चा 2,000 रुपये। 5 गाय का माहाना खर्चा 60,000 रुपये होगा। 5 गाय की दूध प्रोडक्शन, एक गाय यौमिया दूध 20 लीटर, 5 गाय यौमिया दूध 100 लीटर और 5 गाय माहाना दूध 3,000 लीटर होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं 5 गाय से माहाना आमदन और प्रॉफिट की। तो दोस्तों, एक गाय दूध आमदन यौमिया 1,600 रुपये। दोस्तों, हमने रेट दूध का 80 रुपये लगाया है। आप 70 से लगाएं, 90 से लगाएं, जो आपके इलाके में रेट है। हमारे यहाँ 80 रुपये गाय का दूध सेल हो रहा है, तो उस हिसाब से लगाया है। 5 गाय दूध आमदन यौमिया 8,000 रुपये। 5 गाय दूध आमदन माहाना 2,40,000 रुपये और 5 गाय से माहाना प्रॉफिट जो है वो 1,80,000 रुपये बनता है। दोस्तों, अगर आप भी छोटे सेटअप से माहाना 1,80,000 रुपया कमाना चाहते हैं तो आपको पुराने तरीके से निकलकर नए तरीके की तरफ आना होगा। तो दोस्तों, नया तरीका कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। फिजिबिलिटी रिपोर्ट मैंने आपके सामने रख दी है। जैसे ये भाई का फार्म है, इनके पास बरामदा भी है, तो साथ में एक छोटा सा बाहर एक बाड़ा बना लें, एक बाड़ बना दें ताकि जानवर अंदर बाहर आसानी से मूव हो सकें। पानी का इंतज़ाम इसके अंदर कर दें तो आपका खर्च भी कम होगा। आपकी जो मेहनत है 5-6 घंटे 8 घंटे, वो भी आपको नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये थी आज की एक वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आज की ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी और वीडियो में। तब तक अल्लाह हाफिज़।